क्या आपने कभी सोचा है कि जब आप कपड़े छिड़काते हैं या डस्ट की वजह से कई बार आपको छींक आ जाती है, तो ऐसा क्यों होता है? आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? तो चलिए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो में। दरअसल दोस्तों, आपके कपड़ों और बिस्तर पर काफी ज्यादा तादाद में डस्ट माइट मौजूद होते हैं। जब आप अपने कपड़ों को छिड़काते हैं तो कुछ माइट्स हवा के साथ आपकी नाक में चले जाते हैं, जिसकी वजह से आपको छींक आ जाती है। चौंकाने वाली बात तो ये है कि ये माइट्स हर वक्त आपके साथ ही रहते हैं और इन माइट्स को आम आंख से देख पाना इम्पॉसिबल है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको इनके बारे में जानकर? आप अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में जरूर करिएगा। ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते चलें।